ओके दोस्तों, तो आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास पोको C75 5G स्मार्टफोन है और उसमें कॉल पे बात करते समय आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर ऊपर में ही मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर सिम 1 और सिम 2 शो करेगा। जिस भी सिम पर कॉल पे बात करते समय आवाज़ ना आ रही है, इसकी प्रॉब्लम आ रही है, उसे सेलेक्ट करिए। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर में भी आपके फ़ोन में मोबाइल नेटवर्क करके ये ऑप्शन हो सकता है, तो इस पर क्लिक करिए। फिर ऑटो सेलेक्ट जो है वो यहाँ पे ऑन मिलेगा, तो इससे जो है वो ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद ये थोड़े टाइम के लिए सर्चिंग लेगा, फिर ऑटोमेटिक ये हायर नेटवर्क पे सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ऑटो सेलेक्ट को जो है वो ऑन करिए। ये सारे सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा, तो फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों कॉल पे बात करते समय आवाज़ आने लगेगी।